दोस्त मेरे हंसना और हंसाना तो सबको पसंद होता है, तो इसी के लिए मैं आपके लिए कुछ ऐसी वीडियोस लेकर आता हूँ जो कि आप देखने के बाद लिटरली हंसने ही लगते हैं, लेकिन वो तब जब आप वीडियो को पूरा और कम्प्लीटली देखते हैं। तो चलिए आज की इस कड़ी में हम फिर से लेकर आए कुछ ऐसे ही वीडियो जिनको कि देखने के बाद आपकी रूह बाहर निकल कर हंसने लगेगी। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं द मोमेंट दैट कॉच ऑन कैमरा। तो हेलो भाई लोग, मेरा नाम है प्रदीप अवस्थी और आप देख रहे हो आपका अपना चैनल फैक्ट ऑफ। सो लेट्स बिगिन द वीडियो। तो इसी कड़ी में मैं जो पहला वीडियो लेके आया वही भाई साहब का है। ये सीरियसली इतना अच्छा गाना गाते हैं ना कि डेविल को भी कंफ्यूज कर देते हैं। आप भी जरा इनका गाना सुनिए और जरा मुझे बताइए कमेंट सेक्शन के थ्रू कि आखिरकार ये क्या गा रहे हैं। इनकी चीजें हमारे तो समझ के बाहर हैं, तो आप हमें कमेंट सेक्शन के थ्रू बताना ना भूलना कि आखिरकार ये कहना क्या चाहते हैं, क्योंकि डेविल भी कंफ्यूज हो गया है। अब इन पापा की परियों को कौन समझाए कि पेट्रोल किलो के भाव में नहीं बेटा, पेट्रोल लीटर के भाव में मिलता है। लेकिन इन दीदी जी को कौन समझाए कि ये दीदी जी पेट्रोल पंप वाले से किस तरीके से बार्गेनिंग कर रही हैं। वो आप बार्गेनिंग करने का तरीका देखकर थोड़ा सा हतप्रभ हो जाने वाले हैं। भैया पेट्रोल कितने रुपए किलो दिया? 80 रुपए लीटर। What? Are you crazy? 2 days before अभी 70 रुपीज का था, अभी आप 80 रुपीज कर दिए। मुझे नहीं भरवाना आपसे। लूट मचा रखी है बस इन लोगों ने। भैया आपने कितने का दिया? मैडम 70 रुपए। देखा, मैंने बोला था कि ये पेट्रोल का रेट 70 रुपीज है। सेम पेट्रोल पंप पे अलग अलग रेट बता रहे हैं। मैडम डीजल है ये। वैसे आपने आज तक साइकिल की बहुत सारी रेस देखी होंगी, लेकिन जो ये भाई साहब रेस कर रहे हैं ना, और रेस करने के साथ साथ इन्होंने अपने छत पे यानी कि अपने सर पे कैमरा भी लगा रखा है, देखते जा रहे हैं। लेकिन आगे आप देखिए भाई साहब ने जो सीढ़ियों से जो छलांग लगाई है ना, वो देखने के काबिल है। अब जिन पापा की परियों को ना गोलगप्पे खाना बहुत पसंद है, वो जरा ये भी देख लो। कभी कभी ऐसा भी होता है कि जो बतासे का पानी बनता है ना, वो ऐसे बनता है जिसको आप देखने के बाद बतासा खाना तो क्या छूना भी पसंद नहीं करेंगी। तो देख लीजिए भाई, कहते हैं संगीत किसी को भी रुला सकता है, हंसा सकता है। वैसा ही कुछ हाल इनके साथ भी हुआ है। कहते हैं जब आदमी का ब्रेकअप हो जाता है ना, तो वो थोड़ी बॉडी बनाने की कोशिश करता है, जैसा कि ये चाचा जी कर रहे हैं। आप देखिए इनका भी ब्रेकअप हुआ है, लेकिन ये किस तरीके की कसरत कर रहे हैं ना, वो देखने के बाद बॉडी तो इनकी नहीं बनेगी। हाँ, कुछ और टाइम जरूर वेस्ट हो रहा है इनका कायदे से, वो भी। वैसे अभी मैं जो आपको वीडियो दिखा रहा हूँ ना, ये चीज़ रियल लाइफ में असंभव है। भाई ने कैसे किया वो तो भाई का टैलेंट ही जाने। भाई ने लकड़ी के पटरियों के दम पे ना पूरा का पूरा रोड रोलर ट्रक पे चढ़ा दिया। आप भी देख लीजिए ये चीज़। वैसे आप लोगों ने सिल्वर मुंडे का नाम तो सुना ही होगा। इन दिनों सोशल मीडिया पर सिल्वर मुंडे छाए हुए हैं, लेकिन अभी तक आपने शायद सिल्वर मुंडे देखे नहीं होंगे। तो लीजिए पेश हैं सिल्वर मुंडे अपने इस वीडियो में पहली बार। इनको देखिए, और हाँ, इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता ही है। वैसे इन फोर्स वाले लोगों का काम होता है ड्यूटी करना, लेकिन इन कन्याओं ने ना इन फोर्स वालों को भी कुछ अलग ही ड्यूटी पे लगा दिया है। भाई साहब ड्यूटी करें कि फ़ोन से ये इनका रील शूट करें, यही नहीं समझ में आ रहा है। वैसे कहते बिल्ली हमारी मौसी होती है, लेकिन इन मौसी को टांग हर जगह घुसेड़ने की आदत होती है। फिर क्या था, केकड़ा चिपक गया, अब तो छुड़ाना मुश्किल हो रहा है। वैसे कहीं ना कहीं आपने इन रिपोर्टर भाई साहब को जरूर देखा होगा, जो अपनी रिपोर्टिंग करते हुए बाइक रेसिंग को हाथ देते हुए और रिपोर्टिंग करते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन इनके साथ एक घटना घट जाती है। बाबूजी रिपोर्टिंग कर रहे थे, पीछे से गाड़ी वाले ने आके बाबूजी को कायदे से ठोक दिया। फिर क्या था वो आप इस वीडियो में खुद ही देख सकते हैं। वैसे अगर इन जैसे लोगों के हाथ में अपने देश का भविष्य दे दिया जाना है, तो हम एक ही बात कह सकते हैं कि अपने देश का भविष्य खतरे में है, और वो भी बहुत घना खतरे में है। क्योंकि ये जो आप पीछे देख पा रहे हैं ना, ये गुजरात रिफाइनरी इंग्लिश मीडियम स्कूल का वीडियो है, जहाँ पर कुछ बच्चे कुछ अलग ही तरीके का डांस पेश कर रहे हैं, जो आप देख पा रहे होंगे। वैसे जब बात हमने भी ब्रेकअप की करी थी, चलिए आपको ब्रेकअप से रिलेटेड एक और वीडियो दिखाते हैं। भाई साहब जिसका दिल टूटा हो ना, तो कार में ना कभी सैड सॉन्ग न बजाना, वरना वो इन दीदी के तरीके से हाल करता है कि बगल वाला खुद ब खुद बोल देता है कि चुप हो जा भाई, आप कितना रुलाएगा क्या।
Approximately 10 hours later. वैसे हमारे इन काका जी लोगों का बिल्कुल अलग ही स्वैग चल रहा है। इनकी स्ट्रेंथ की बात ही अलग है। यहाँ पर आप एक वीडियो देख पा रहे होंगे जहाँ पर भाई ने पूरी की पूरी बुलेट सर पे रख ली और तो और सर पे रखने के बाद ये सीढ़ी पे भी चढ़ गया। सीढ़ी पे चढ़ना छोड़ो, भाई ने पूरी की पूरी बुलेट अपने सर पे रखकर और उसको पूरी बस पे चढ़ा दिया। भाई इस तरीके की स्ट्रेंथ होना हर किसी के बस की बात नहीं है। जबकि चाचा जी कोनो जिम नहीं करते हैं और चाचा जी की एज आप वीडियो में खुद ही देख पा रहे होंगे। वैसे चलते चलते इन थकेले अंकल से भी मिल लीजिए जो कि इनको अपनी साइकिल में बिठाए थे। फिर क्या था, बाबूजी का पैर लगा और दोनों लोग धड़ाम हो गए, वो भी दरिया के किनारे। वैसे जाते जाते मैं आपको एक बोनस टिप देते जाना चाहता हूँ कि आप पुलिस से कैसे बचेंगे। लेकिन हाँ, इसको देखने के बाद आप इस वीडियो को लाइक जरूर करना और हाँ, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी करना ताकि मुझे और व्यूज़ मिल सकें, और वीडियो को शेयर भी करना। तो मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। एंड टिल देन बाय बाय।